दोस्तों, ये वीडियो देखकर दिमाग चकरा जाएगा। जुजुत्सु कैसन के दीवानों, इकट्ठा हो जाओ। मैंने अपने चैनल पर एनिमे प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग शुरू कर दी है और आज हमारे पास कुछ धमाकेदार है। जुजुत्सु काइसन मांगा। अगर आपको मेरी तरह अनबॉक्सिंग वीडियोस पसंद हैं, तो सब्सक्राइब बटन को जोर से दबाओ और पूरा अनबॉक्सिंग देखने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करना न भूलें। हम बात कर रहे हैं फर्स्ट एडिशंस की, एक्सक्लूसिव कवर्स की और भी बहुत कुछ। आप इसे मिस नहीं करना चाहेंगे। कवर आर्ट से लेकर कुरकुरे पन्नों तक, यह हर जुजुत्सु कैसन फैन के लिए एक ट्रीट है। मेरी बात मानो, आप सभी डिटेल्स देखना चाहेंगे तो उस लिंक को हिट करें और चलिए साथ में सॉर्सरर्स और कर्सेस की दुनिया में गोता लगाते हैं। अनबॉक्सिंग में मिलते हैं। तब तक ऑसम बने रहें और एनिमे से प्यार करते रहें।